गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, आई होप यू ऑल आर गुड। सभी बच्चे बिल्कुल ठीक है, अपनी स्टडीज पे ध्यान दीजिए। चलिए बेटा, आज की डेट देखिए। आज की डेट है 12/11/2020 और आपका डे है बेटा थर्सडे। THURSDAY। क्या बना बेटा? थर्सडे। आपका सब्जेक्ट है इंग्लिश और आपका टॉपिक है साउंड ऑफ यू। आज आप सब बच्चे क्या पढ़ने वाले हैं? यू साउंड वर्ड्स। मैंने आपको पहले भी ये करा चुकी हूँ बेटा, तो आप सब बच्चों को ये लर्न होने चाहिए। यू साउंड वर्ड्स क्या होते हैं? जिसमें यू की आवाज आएगी, वो वर्ड्स, ठीक है। और ये हमारा क्या है? यू क्या हमारा वॉवल है। हमारे कितने वॉवल्स हैं? हमारे 5 वॉवल्स हैं। ए, ई, आई, ओ, यू। सभी बच्चों को समझ में आ गया? हमारे कितने वॉवल्स हैं? 5 वॉवल्स हैं। ए, ई, आई, ओ, यू। चलो अब सभी बच्चे, यहाँ पे मैंने यू साउंड वर्ड्स लिखे हुए हैं, इन्हें हम रीड करेंगे। पढ़ो। आर यू एन रन। आर यू एन रन। सी यू बी कप। आर यू बी रब। बी यू एन बन। एन यू टी नट। जे यू जी jug। आर यू एन रन। आर यू एन क्या होता है बेटा? आर यू एन रन। रन मतलब भागना, दौड़ना, है ना। कब? कब किसको कहते हैं? लॉयन के बच्चे को हम क्या कहते हैं? कब। रब, हम बोलते हैं ना, डोंट रब योर आईज। अपनी आंखों को रब मत करो बेटा। नेक्स्ट, बन। बन क्या होता है? आप सब बच्चे चाय के साथ बन खाते हो ना बेटा, तो उसे क्या कहते हैं? बन। और नेक्स्ट क्या है? NUT, नट। नट क्या होते हैं? अखरोट, ठीक है। जग। जग क्या होता है? जग जिसमें हम पानी भरा होता है, नहाने के लिए हम जग का यूज करते हैं। तो ये नहीं, सॉरी बेटा, वो मग होता है जो हम बाथरूम में अपने नहाने के लिए यूज करते हैं, वो मग होता है। जग में हम पानी भरते हैं पीने के लिए, ठीक है। चलो अब हम इसको दोबारा रिपीट करेंगे, तो सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे। सभी बच्चों को ध्यान से देखना है और रीड करना है मेरे पीछे पीछे। पढ़ो। रन, बन। रन, कब। रब, बन, नट, जग। अब सभी बच्चे मेरे साथ देखिए, लिखिए। आर यू एन रन। सी यू बी कम। आर यू बी रब। बी यू एन बन। एन यू टी नट। NUT नट। जे यू जी जग। पढ़ो। आर यू एन रन। सी यू बी कप। आर यू बी रब। बी यू एन बन। एन यू टी नट। जे यू जी जग। तो बेटा दिस इज योर क्लास वर्क। ये आप सभी बच्चों का क्या है? क्लास वर्क है। क्लास वर्क में आप नीट एंड क्लीन वर्क करोगे, ठीक है बेटा। क्लास वर्क में आप सभी बच्चे नीट एंड क्लीन वर्क करोगे, यू साउंड वर्ड सीखोगे। नाउ ओपन योर डायरी एंड डन टुडे होमवर्क। सभी बच्चों ने डायरी ओपन कर ली बेटा। आज की डेट डालो। 12/11/2020 क्या है? आज की डेट है। इंग्लिश में आपको
होमवर्क लिखिए। इंग्लिश में आप होमवर्क लिखिए। साउंड ऑफ यू, साउंड ऑफ यू, राइट एंड लर्न। आपको यू साउंड वर्ड्स करने हैं, राइट एंड लर्न लिखने भी है और बेटा याद भी करना है। सभी बच्चों को बात समझ में आ गई? आपको लिखना भी है और आपको याद भी करना है। चलो बेटा, R U N run, C U B cup, R U B rub, B U N bun, N U T nut, J U G jug, run, shrub, rub, bun, nut, jug। आपको ऐसे भी पढ़ाना चाहिए। तो बेटा आपको यूज साउंड वर्ड्स कितने टाइम करने हैं? 2 टाइम, 1 पेज फॉर क्लास वर्क एंड 1 पेज फॉर होमवर्क। और सभी बच्चे नोटबुक में अपने आप काम करेंगे, कोई भी बच्चा पेरेंट्स से काम नहीं करवाएगा और सभी बच्चे नीट एंड क्लीन वर्क करेंगे। सबको बात समझ में आ रही है? कैसा काम करना है आपको? नीट एंड क्लीन वर्क, कोई भी गंदा गंदा नहीं लिखेगा। चलो देखिए क्या स्पेलिंग है। RUN रन, RUN रन। सभी बच्चों को बात समझ में आ गई है? RUN रन। तो सभी बच्चे देखिए, RUN रन, CUB cup, RUB rub, BUN bun, NUT nut, JUG jug, run, cup, rub, bun, nut, jug। तो सभी बच्चे नीट एंड क्लीन वर्क करेंगे बेटा अपनी नोटबुक में। ओके स्टूडेंट्स?